बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फियान साई। दोस्तों आज एक और ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आया, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार के साथ साथ बहुत डिफरेंट रेसिपी भी है। इंशाल्लाह ये आपको बहुत ही पसंद आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ बॉल में जाएंगे 1 कप चावल, हाफ कप जाएगी मसूर की दाल और फिर इसमें ऐड कर देंगे पानी, 2 से 3 कप पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने के बाद हम इस दोनों को धो लेंगे। धोने के बाद इनका पानी जो चेंज कर देंगे, फिर उसके ऊपर ढककर रख देंगे 15 मिनट के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो तब तक हमने क्या करना है, यहाँ हमारे पास कढ़ाई है जिसमें जाएगा हाफ कप कुकिंग ऑयल और फिर इसमें ऐड कर देंगे एक दरमियाने साइज का प्याज है जिसको हमने बारीक बारीक काट लिया था। प्याज को इसके अंदर थोड़ा सा पकाएंगे और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे 1 बादियन का फूल, 4 लौंग, 2 बड़ी इलायची, 2 तेज़पात और 1 टुकड़ा दालचीनी का। तो इसको हमने पकाना है इसके अंदर। और फिर इसमें ऐड कर देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट, ये जाएगा 1 टेबलस्पून। इसको भी इसके अंदर पकाना है और इसका जो कच्चापन है वो हम ख़त्म करेंगे। और जैसे इसका कच्चापन ख़त्म होगा तकरीबन 2 मिनट बाद हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। एक दरमियानी साइज का टमाटर है, टमाटर हमेशा रेड वाला लिया करें, इससे जो टेस्ट है वो ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पाउडर मसाले। 1 टीस्पून जाएगा नमक, 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टेबलस्पून जाएगा खुश्क धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जाएगी साबुत काली मिर्च और हाफ टी स्पून जाएगा साबुत जीरा। और अब हम इस मसाले की करनी अच्छे तरीके से बुनाई। थोड़ा सा पानी ऐड करना पड़ा तो वो भी ऐड करेंगे। बुनाई के में थोड़ी सी भी कसर नहीं छोड़ेंगे। और फिर यहाँ हम इसमें ऐड करेंगे 3 छोटे साइज की सब्ज मिर्चें जिसको हमने बारीक बारीक काट लिया था, इसको भी इसके अंदर मिक्स करेंगे। और यहाँ अब हम इसमें शामिल करने वाले हैं आलू। 3 छोटे साइज़ के आलू हैं जिनको हमने क्यूब्स में काट लिया था। अब इन आलूओं की करनी है हमने इस मसाले में अच्छे तरीके से बुनाई ताकि इनका जो टेस्ट है वो इन आलू में अच्छे तरीके से चला जाए। तो यहाँ आलूओं की कर ली हमने अच्छे तरीके से बुनाई। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी जाएगा 3 कप। पानी ऐड करने के बाद हम इसके ऊपर ढककर रख देंगे ताकि जो आलू हैं वो अच्छे तरीके से गल जाएँ। तो इसके ऊपर ढककर रख देंगे 5 मिनट के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर 5 मिनट गुजर चुके हैं, अच्छे तरीके से बॉयल हो चुके हैं आलू। और अब हम इसमें चावल और मसूर की दाल जिसको हमने भिगो कर रखा हुआ था इसमें ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसको इसमें ऐड करने के बाद हम इसको थोड़ा सा चम्मच के साथ मिक्स कर देंगे इस तरह से। और इसके बाद हम इसके ऊपर ढक्कन दे देंगे जब तक इसके अंदर जितना भी ये पानी है, चावल सारा पानी पी नहीं जाएंगे। हम इसके ऊपर ढक्कन दे देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर तकरीबन 5 मिनट गुजर चुके हैं और चावलों ने काफ़ी हद तक इसका जो पानी है वो पी लिया है। लेकिन अभी भी इसमें थोड़ा सा पानी जो है थोड़ा सा ज़्यादा है, तो हम इसको हाई फ्लेम पर थोड़ा सा मज़ीद पका लेंगे। इसका जो पानी है थोड़ा सा मज़ीद कम कर लेंगे। दोस्तों चैनल पर है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को भी लाइक कीजिएगा। तो यहाँ पर जो यखनी है वो नजर आने खत्म हो चुकी है। अब हमने क्या करना है, हमने ऊपर रख देंगे 2 सब्ज़ मिर्चें और फिर इसके ऊपर हमने ढक्कन दे देना है। इसको हमने दम लगाना है। नीचे तवा रख देंगे, 1 मिनट के लिए हाई फ्लेम होगा ताकि तवा जो है वो गर्म हो जाए। फिर 14 मिनट के लिए इसको दम लगा देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर 15 मिनट गुजर चुके हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह पुलाव की रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। तो ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही जूसी, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही खुशबूदार, बहुत ही यूनिक। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत ही मज़ा आएगा। तो इस तरह से ये देखिए बहुत ही इसका जो टेस्ट है वो डिफरेंट है। जैसे जो लोग पसंद करते हैं मस्टर्ड चावल तो उनके लिए बेस्ट चीज़ है, तो इसको करते हैं डिश आउट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार पुलाव बनकर तैयार हो चुका है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंद है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दीजिए फियाज़ अंसारी को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।